हेलो दोस्तों, ये मेरे पास Redmi Note 13 आया था। इसमें जो प्रॉब्लम आ रही थी, इसकी बैटरी स्वेल हो रखी है। जैसा कि आप देख रहे हो, बैटरी फुली हुई है। इसको मैं प्रॉपर रिपेयर करके दिखाता हूँ। ओरिजिनल बैटरी लगाऊंगा, कंपनी फिटेड। ये देखो, बैटरी पूरी स्वेल हो रखी है। तो इसको प्रॉपर रिपेयर करूँगा। अब इसमें ओरिजिनल बैटरी लगाऊंगा मैं, विद कंपनी फिटेड।